तो दोस्तों पहले आप ये वाली साउंड इफेक्ट सुनो। क्या दोस्तों आप भी अपनी वीडियो में इस तरह के साउंड इफेक्ट्स को ऐड करना चाहते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में? तो सबसे पहले आपको अपने क्रोम पर आ जाना है। क्रोम पर आ जाने के बाद इस वाली वेबसाइट को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है, पहली वेबसाइट पर। एंड आपको यहाँ पर जितने भी ट्रेंडिंग मीम साउंड्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। मिल जाने के बाद आपको जो भी साउंड इफेक्ट लगता है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाएगा और यहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद इसको आप अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।